हेलो फ्रेंड्स, वीकेंड पे बाहर जाने की वजह से मैं इनकी हार्वेस्टिंग नहीं कर पाई। जिस तरीके से एक गाय भी हमारे को वेट करती कि कब मेरी मालिक आएगा और मेरा दूध निकालेगा, वैसे ही ये पौधे भी बेजुबान है, बोल नहीं पाते, लेकिन ये आपको कहते हैं इतना नहीं है, लेकिन आपको समझ जाना चाहिए कि पक्के तैयार है, तो आप इन्हें कट कर लेना चाहिए टाइम पे हार्वेस्टिंग। तो आज मैं इनकी हार्वेस्टिंग कर रही हूँ और ये मेरे बैंगन कट के रेडी हो चुके हैं। कुछ फलियाँ हैं, मिर्च अभी मैंने पूरी हार्वेस्ट नहीं की है, नेक्स्ट वीडियो बनाऊँगी। मेरे बहुत सारी मिर्चियाँ लगी हुई है। तो दोस्तों कहते हैं जो हमारे सामने है उसका पूरा आनंद लें और खुश रहें। ऑलवेज बी पॉजिटिव। हैप्पी दोस्तों, बाय।